जय नेपाली, गीतों के राजकुमार नेपाली, कविता के शहंशाह नेपाली, राष्ट्रीयता के प्रहरी नेपाली। गीत हो, भजन हो, गज़ल हो, भक्ति गीत हो, देशभक्ति गीत हो, हर रंग के गीतों में नेपाली जी की कविता चली और नेपाली जी की कलम चली। उन्होंने लिखा भी है, मेरा धन है स्वाधीन कलम, राजा बैठे सिंहासन पर है ताजों पर आसीन कलम, मेरा धन है स्वाधीन कलम। नेपाली की कलम तो साहित्य के देवता, साहित्य की देवी के लिए भी चली। नेपाली लिखते हैं कि उठो उठो साहित्य देवता, तुम्हें 5वीं बार पुकारा। उठो उठो साहित्य देवता, तुम्हें 5वीं बार पुकारा, गान कंठ में लेकर कवि ने आज तुम्हारी ओर निहारा। पंच, यह जो शब्द है हमारे वेद साहित्य में, पंच देवता पुण्य के प्रतीक होते हैं। पंचामृत, पंच परमेश्वर, पंचम स्वर, जिस स्वर में कोयल गाती है। तो इन सारी भावनाओं को समेट कर नेपाली लिखते हैं कि उठो उठो साहित्य देवता, तुम्हें 5वीं बार पुकारा, गान कंठ में लेकर कवि ने आज तुम्हारी ओर निहारा। और जब यही कवि भारत की ओर अगर कोई इशारा कर दे, अगर कोई तिरछी दृष्टि डाल दे, कोई वक्र दृष्टि डाले, कोई दुश्मन अगर आए, तो उनकी कलम तलवार बन जाती है। और नेपाली कहते हैं कि कोई छेड़ी तो बन जाती, कोई छेड़ी तो बन जाती संगीन कलम, मेरा धन है स्वाधीन कलम। तो अपने तलवार रूपी कलम से नेपाली कैसे सामना करते हैं पड़ोसी देश और पड़ोसी उन दुश्मन देशों का। नेपाली कहते हैं कि कुचली गई स्वतंत्रता के सनसना उठो, कुचली गई कि स्वतंत्रता तुम फनफना उठो, अपमान देश का हुआ कि झंझना उठो। कुचली गई कि स्वतंत्रता तुम फनफना उठो, अपमान देश का हुआ कि झंझना उठो, हमला कहीं अगर हुआ तो सनसना उठो, संसार भी अगर कहीं मुकाबला करे, तुम सामना करो, समर्थ सामना करो, तुम कल्पना करो, नवीन कल्पना करो, नवीन कल्पना करो। और आगे एक पंक्ति कहती हूँ, उन्हीं के कलम से निकली हुई अपनी अंतिम अवस्था के लिए नेपाली लिखती हैं कि आज मैं गाता सुख के गान और कल हो जाऊंगा मौन, आज मैं गाता सुख के गान और कल हो जाऊंगा मौन, लगेगी ऐसी गहरी नींद बीन पर सो जाऊंगा मौन, लगेगी ऐसी गहरी नींद बीन पर सो जाऊंगा मौन। बोलो जय नेपाली, जय नेपाली।